एक चिड़िया जिसका थूक हजारों डॉलर में बिकता है और लोग इसे बड़े चाव से खाते हैं। ये थोड़ा अजीब जरूर है, लेकिन इसे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। असल में दोस्तों, साउथ ईस्ट एशिया की गुफाओं में एक चिड़िया पाई जाती है जिसका नाम है स्विफ्टलेट। ये चिड़िया अपने थूक से घोंसला बनाती है और इसे 13 देशों में खाया जाता है। पहले ऊंची ऊंची गुफाओं पर चढ़कर लोग थूक के घोंसले तोड़ते हैं और साफ करते हैं, स्टोर करते हैं। और इसका सूप बनाकर तो कोई, इसका जूस बनाकर तो कोई, पाउडर बनाकर इसको खाता है। इसकी कीमत हजारों डॉलर होती है, यानी कि एक थूक का घोंसला 8 से 10 लाख का होता है। वैसे तो ज्यादातर ये घोंसला चीन में खाया जाता है, लेकिन हांगकांग, ताइवान, सिंगापुर, मलेशिया, इंडोनेशिया, थाईलैंड, वियतनाम, कंबोडिया, नॉर्थ अमेरिका, यूरोप, जापान और कोरिया में भी इसकी हाई डिमांड है।